एक बार की बात है, एक रानी नदी किनारे स्नान कर रही थी। उसने अपना कीमती मोती वाला हार पास में रख दिया। तभी एक सांप वहां आया और हार को अपनी कुंडली में लेकर झाड़ियों में छिप गया। रानी ने हार गायब देखा तो घबरा गई। सिपाही खोज में लग गए पर हार नहीं मिला। कुछ समय बाद एक साधु ने ध्यान में देखा कि हार सांप के पास है। उन्होंने मंत्रों से सांप को बुलाया। सांप शांत हो गया और हार वापस कर दिया। रानी ने साधु को इनाम दिया। सीख, धैर्य और ज्ञान से हर समस्या सुलझाई जा सकती है।